गुड मॉर्निंग गाइस। ये देखो गाइस, वाह ट्रैक्टर ट्रैक्टर के ऊपर कौन बैठा हुआ है? वाह आर्मी मैन। ओ नो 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 नो, ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। ओए देखो आर्मी मैन तो गोलियां चला रहा है। ओए नो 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 नो, चलो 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 चलो, ट्रैक्टर को आगे लेके चलते हैं। बम बम बम, ये गया, इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं गाइस। और ये देखो जेसीबी, वाह ये तो बहुत छोटी वाली जेसीबी है, बहुत ही क्यूट है। इसके व्हील्स देखो गाइस कितने बड़े, येलो कलर वाली। वाह, और ये देखो ट्रैक्टर, ये आ गया अपना रेड और ब्लू कलर का ट्रैक्टर। इसको भी लेके चलते हैं, ये जाएगा खड़ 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 खड़। वाह वेरी नाइस, ये भी बहुत क्यूट है, इसको भी यहाँ खड़ा कर देते हैं। और देखते हैं गाइस, और ये देखो वाह येलो कलर वाली कार, रोबोट भी बन जाता है ये तो गाइस। ये तो रोबोट वाला कार है, ये देखो नो, वाह वेरी नाइस, ये तो बहुत ही क्यूट है। इसको भी लेके चलते हैं, चलो चलो चलो, खड़खड़ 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 खड़। वाह वेरी नाइस, इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं और ट्रैक्टर में रख देते हैं। और देखते हैं गाइस और क्या है, और ये एलिफेंट, वाह वेरी नाइस, एलिफेंट को लेके चलते हैं। एलिफेंट जाएगा, ओए ओए नो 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 नो, एलिफेंट को यहाँ रख देते हैं। वाह बहुत क्यूट एलिफेंट है। और ये देखो गाइस नंबर्स वाली कार, वाह वेरी नाइस, बहुत ही क्यूट है ये तो नंबर्स वाली कार। इसको भी लेके चलते हैं, बुम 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 बुम, ये गया, ओए नो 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 नो, ये गया। वाह वेरी नाइस, ये यहाँ खड़ा कर देते हैं। वाह बहुत क्यूट है ये तो। और देखते हैं गाइस, और ये देखो वाह वेरी नाइस, 40 नंबर वाली कार, इसकी आइज देखो गाइस बहुत ही क्यूट है। इसको भी लेके चलते हैं, ये भी गया, बम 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 बम। ओ नो नो नो, ये क्या कर रहा है? इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। वाह वेरी नाइस। और देखते हैं, ये देखो ऑटो रिक्शा, ओए ऑटो रिक्शा चलेगा, ओए वाह ये तो येलो कलर का, ये तो स्टैंड भी कर रहा है गाइस। ओए नो नो नो, क्या कर रहा है? इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। और देखते हैं गाइस, और क्या, हेलीकॉप्टर, वाह हेलीकॉप्टर आ गया, हेलीकॉप्टर उड़ता हुआ जाएगा, ये डुक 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 डुक, ये गया गाइस। ओए नो नो नो, क्या कर रहा है? ओए यहाँ खड़ा कर देते हैं। और देखते हैं ये क्या है, वाह ये तो टूटा हुआ है, लोहे वाला ट्रक टूट गया, इसका तो टायर टूट गया। वाह वेरी नाइस। ओए नो नो, वापस तैयार हो गया, चलो इसको भी लेके चलते हैं। इसके अंदर लोइन बैठा है, ये देखो गाइस, वाह ये तो रेडी हो गया, बहुत ही शानदार है। इसको भी यहाँ खड़ा करते थे। देखो गाइस बहुत सारे टॉयज हो गए अपने पास तो। वाह वेरी नाइस, ये देखो।